हेलो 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 हेलो। अरे यार, बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रहा है। हेलो। लगता है मेरा ईयरपीस खराब हो गया है। पर आपके भी फोन में इस टाइप से इशू हो रही है, स्पीकर पे करने पे आवाज आ रहा है और स्पीकर हटाने के बाद बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप आ सकते हैं हमारे स्टोर आई फिक्स इट फॉर यू में, जहाँ पे आपको प्रॉपर ईयरपीस रिप्लेसमेंट करके मिलेगा। जैसे आप पहले प्रॉपर यूज कर पा रहे थे अपने ईयरपीस में, आपको साउंड आ रही थी, बिल्कुल उसी टाइप से आप यूज कर पाएंगे। तो आप आ सकते हैं हमारे स्टोर आई फिक्स इट फॉर यू में, जहाँ पे आपको मिलेगा प्रॉपर ईयरपीस रिप्लेसमेंट करके 100% ओरिजिनल विथ वारंटी। तो बिना लेट किए आप आए हमारे स्टोर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।